Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So as you know that we have discussed the meaning of business in the previous video. Now we are going to discuss the characteristics of business, the features of business, the nature of business. Okay, it is very simple. Let us start this. So यहाँ पे मैंने कुछ characteristics लिखे हुए हैं, हम इनको one by one करके go through करेंगे. The first one I have written over here is economic activity. नाउ व्हाट इज इकोनॉमिक एक्टिविटी? इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या होता है? वो एक्टिविटीज जिसे करने से हम लोग मनी अर्न कर सकते हैं, वो एक्टिविटीज जिसे करके हम लोग लाइवलीहुड अर्न करते हैं अपना, उन एक्टिविटीज को हम लोग बोलते हैं इकोनॉमिक एक्टिविटीज. अब बिजनेस, क्या बिजनेस को करके हम लोग मनी अर्न करते हैं? यस, वी अर्न मनी, वी अर्न प्रॉफिट, वी एक्चुअली डू बिजनेस टू अर्न प्रॉफिट, राइट? सो दैट इज वाई हमारा बिजनेस क्या हो गया? इकोनॉमिक एक्टिविटीज हो गया. या नेक्स्ट वन, प्रोडक्शन और प्रोक्योरमेंट ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज. अब हम लोग बिजनेस में क्या करते हैं, कैसे होता है बिजनेस? हम लोग क्या तो कुछ प्रोडक्शन करते हैं किसी चीज का, प्रोडक्शन करने के बाद उसको हम आगे मार्केट में सेल कर देते हैं एट ए हायर प्राइस टू अर्न प्रॉफिट. ओके, अच्छा मान लो अगर मुझे प्रोडक्शन नहीं करना, मुझे प्रोडक्शन में इन्वेस्टमेंट नहीं करना, या मेरे पास इतने रिसोर्सेज नहीं है कि मैं इतना इन्वेस्टमेंट कर पाऊँ, प्रोडक्शन कर पाऊँ, ताम झाम कर पाऊँ मैं इतना ज़्यादा. सो उसके बदले में क्या कर सकती हूँ? मैं प्रोक्योरमेंट कर सकती हूँ गुड्स एंड सर्विसेज का. नाउ प्रोक्योरमेंट क्या होता है? देखो, प्रोक्योरमेंट मतलब होता है ट्रेडिंग करना. हमने लास्ट क्लास में भी डिस्कस किया था ट्रेडिंग क्या होता है, कि मैंने गुड्स परचेज किया कहीं से लोअर प्राइस पे और मैंने उसको आगे मार्केट में सेल कर दिया हायर प्राइस पे, तो इसको हम लोग प्रोक्योरमेंट भी बोलते हैं. ठीक है, तो बिजनेस में हम लोग प्रोडक्शन भी कर सकते हैं गुड्स एंड सर्विसेज का, या प्रोक्योरमेंट कर सकते हैं. ओके, नाउ द नेक्स्ट वन इज रेगुलर बेसिस. ये भी हम लोग मीनिंग ऑफ द बिजनेस में पढ़ चुके हैं कि बिजनेस जो होता है ये रेगुलर बेसिस पे किया जाता है. ये कोई वन टाइम ट्रांजैक्शन नहीं होती कि मैंने कुछ एक बार कुछ उठा के मैंने मार्केट में सेल कर दिया, मैंने प्रॉफिट अर्न कर दिया. जैसे कि मैंने फोर से अपना ओल्ड मोबाइल फोन सेल कर दिया मार्केट में, मैंने प्रॉफिट भी अर्न कर लिया उसे करके, तो क्या ये बिजनेस हो गया? नो. बिजनेस क्या होता है? बिजनेस वो होता है जब हम किसी चीज को रेगुलर बेसिस पे करते हैं, वो बिजनेस होता है. कोई ट्रांजैक्शन जब हम लोग रेगुलर बेसिस पे करते हैं उसको हम लोग बिजनेस कहते हैं. ओके, रेगुलर बेसिस. नाउ द नेक्स्ट इज अनसर्टिनिटी ऑफ रिटर्न. देखो बहुत सिंपल है ये. एज यू नो, बिजनेस हम लोग क्यों करते हैं? रिटर्न्स की होप में कि हम बिजनेस कर रहे हैं, हमें बदले में रिटर्न मिलेगा, हमें बदले में मनी या प्रॉफिट या कैश मिलेगा, इस होप में हम लोग बिजनेस करते हैं, राइट? बट क्या ये श्योरिटी है कि हमने इस मंथ बिजनेस किया है और हमें इस मंथ प्रॉफिट ही होगा? इज इट श्योर कि हमें प्रॉफिट ही होगा? कुछ श्योरिटी है इस बात की? नहीं है ना. या मान लो अगर हमें प्रॉफिट हो गया तो क्या हमें हर महीने सेम प्रॉफिट ही होगा? फॉर से मुझे इस महीने प्रॉफिट हुआ है 50,000 रुपीज का, तो क्या ये श्योरिटी है कि मुझे हर मंथ 50,000 का ही प्रॉफिट होगा? कभी ज्यादा कभी कम भी तो हो सकता है ना, या कभी लॉस भी तो मुझे हो सकता है ना. तो इसलिए बोलते हैं कि बिजनेस में जो रिटर्न्स होते हैं वो अनसर्टेन होते हैं. देयर इज नो श्योरिटी, देयर इज नो गारंटी कि हमें जो मिलने वाला है रिटर्न वो क्या होगा. प्रॉफिट भी हो सकता है, लॉस भी हो सकता है, और वो कुछ भी हो सकता है. एवरी टाइम रिटर्न्स डिफरेंट भी होंगे. इसलिए बोलते हैं बिजनेस में रिटर्न्स की क्या होती है? अनसर्टेनिटी होती है. नेक्स्ट वन, प्रॉफिट अर्निंग. आई थिंक ये तो मुझे समझाने की जरूरत ही नहीं है, बिकॉज हम लोग बिजनेस करते ही क्यों हैं? हमारा ऑब्जेक्टिव ही क्या होता है बिजनेस करने का? प्रॉफिट करना. मोटिव ही प्रॉफिट अर्न करना होता है. आई थिंक हम में से किसी का भी लॉस अर्न करने का तो मोटिव नहीं होता ना. सबका ही मोटिव प्रॉफिट अर्न करने का होता है. हम सब लोग प्रॉफिट अर्न करने के लिए ही बिजनेस करते हैं. नेक्स्ट वन, एलिमेंट ऑफ रिस्क. हमने भी यहाँ पर डिस्कस किया कि हमने बिजनेस कर दिया बट वी आर नॉट श्योर कि हमें रिटर्न मिलेगा या नहीं मिलेगा, या क्या मिलेगा. सो इट्स काइंड ऑफ अ रिस्क ना, कि हम लोगों ने बिजनेस तो स्टार्ट कर दिया, हमने इन्वेस्टमेंट तो कर दी, हमने कैपिटल तो लगा दी, बट देयर इज ऑलवेज अ चांस ऑफ रिस्क कि हमने जो बिजनेस किया है वो हमें प्रॉफिट देगा या लॉस देगा. देयर इज ऑलवेज एन एलिमेंट ऑफ रिस्क. बट बिना रिस्क लिए भी हम लोग कुछ नहीं कर सकते लाइफ में, बिकॉज क्या है, द बिगर द रिस्क द मोर द प्रॉफिट. जितना बड़ा रिस्क होगा उतना ही बड़ा प्रॉफिट के चांसेस भी होते हैं हमारे. इसलिए रिस्क तो लेना ही पड़ता है अपने लाइफ में, राइट? नेक्स्ट वन,
सेल्स और एक्सचेंज ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। अब हमने जो प्रोडक्शन किया था गुड्स और सर्विसेज का, उसको मार्केट में हमें सेल भी तो आगे करना पड़ेगा ना। तो जो हम लोग गुड्स एंड सर्विस प्रोड्यूस करते हैं उसको हम फर्दर आगे मार्केट में सेल करते हैं, एक्सचेंज करते हैं। ये थे हमारे फीचर्स, कैरेक्टरिस्टिक्स किसके, बिजनेस के। लेट अस रिवाइज ऑल ऑफ देम वेरी क्विकली। पहला क्या पढ़ा था हमने, इकोनॉमिक एक्टिविटी, कि बिजनेस इज एन इकोनॉमिक एक्टिविटी। वाई? बिकॉज बिजनेस करके हम लोग मनी अर्न कर पाते हैं। एंड इकोनॉमिक एक्टिविटी का मतलब ही होता है कि वो एक्टिविटीज जिसे करके हम लोग मनी अर्न कर सकते हैं। द नेक्स्ट वन इज प्रोडक्शन और प्रोक्योरमेंट ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। बिजनेस में हम लोग कुछ को प्रोडक्शन करते हैं या फिर उनकी ट्रेडिंग करते हैं। अब प्रोडक्शन करने के बाद उसको हम मार्केट में क्या करते हैं, आके सेल कर देते हैं। क्यों कर देते हैं सेल? विद अ प्रॉफिट, विद अ मोटिव ऑफ अर्निंग प्रॉफिट, प्रॉफिट कमाने के लिए। और ये काम हम लोग रेगुलर बेसिस पे भी करते हैं। ये काम वन टाइम नहीं, रेगुलर बेसिस पे होता है। एंड देयर इज ऑलवेज एन एलिमेंट ऑफ रिस्क प्रेजेंट। वाई? बिकॉज द रिटर्न्स आर ऑलवेज अनसर्टेन इन द बिजनेस। So I hope the characteristics of the business are clear to you. So if you like this video, please like, subscribe and share our video. Thank you so much.